1 घंटे में वो 9 लीटर डीजल पी, और 1 घंटे में ये कबोटा आपकी जो ट्रैक्टर आज यहाँ पारदर्शी रूप में इस रामपुर लोडिया में दिखाई जा रही है, वो 5.5 लीटर घंटा की खाई। इसके लिए आज हम लोगों की यहाँ की महंगाई 1 रुपये बहुत ज़्यादा है, वो तो 3 लीटर प्रति घंटे के दर पे वो माइनस मार्किंग में। इसके लिए तो मेरे लिए और यहाँ के लोगों किसानों के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट ट्रैक्टर कबोटा आपकी कंपनी। आपका स्वराज फुल लीवर में नहीं चल पाया नहीं चल पाई। ये कुबोटा ट्रैक्टर चलता रहा। ड्राइवर साहब, आपने ट्रैक्टर को चलाया, आप थोड़ा सा कुछ बोलेंगे? ये भी विजेश पाल रामपुर बढ़िया ट्रैक्टर, बेस्ट ट्रैक्टर है। किसान कोई सोचता है ट्रैक्टर लेने के लिए, तो आप लोग क्या सुझाव देंगे? बिल्कुल सुझाव देंगे, बिल्कुल सुझाव वही देंगे, काम ज्यादा और खर्च कम है ना, जिससे ज्यादा मुनाफा हो। इससे ज्यादा मुनाफा हो, और हर गरीब हो या अमीर हो, सबको चलाने में आसान हो इस कबोटा ट्रैक्टर। क्योंकि किसान के लिए डीजल महंगा है, होता चला जा रहा है। वही चीज और यहाँ की स्थिति वो है, एक जैसी नहीं है, कभी ज्यादा कभी कम, तो कभी ऐसा होता है घर का लगा दिया, घर का भी नहीं मिला। तो उसमें क्या होता है, हल्का सा भी यदि कंपनी और यंत्रों द्वारा माइलेज करती है, तो उसमें किसानों के लिए बेस्ट है। इससे बेटर तो कुछ नहीं मिलेगा मेरे हिसाब से, और यहाँ के फायदा होता जा रहा है। बिल्कुल। तो क्या बोलेंगे? जापानी तकनीक, दिल हिंदुस्तानी, कुबोटा बिल्कुल। धन्यवाद।